माफियाଙ୍କ ଉପରେ केंद्र सरकार को सर्जिकल स्ट्राइक अल्कोहल युक्त औषध उपरे कड़ा नियम मेडिसिन दुकान रे सहजरे मिलिबनी कफ सिरप अल्कोहल युक्त औषधर अपव्यवहार रोकने को केंद्र सरकार को बड़ पदक्षेप ड्रग्स रूल्स 1945 रे बड़ संशोधन कले केंद्र सरकार एणिकी मेडिसिन दुकान रे सहजरे मिलिबनी कफ सिरप बा टॉनिक सिरप को निशा भाव में व्यवहार करने उपरे रोक लगाइबा को मोदी सरकार नेइछंती बड़ पदक्षेप ड्रग्स रूल्स 1945 रे सरकार करिछंती बड़ संशोधन नुआ नियम अनुसार एणिकी बिना डाक्टरी प्रेस्क्रिप्शन ने अधिक अल्कोहल थिबा ओराल मेडिसिन बिक्री होई पारिबो नाही एणिकी 12% रु अधिक इथाइल अल्कोहल थिबा और 30 मिलीलीटर रु बड़ बोतल रे बिक्री हेउथिबा औषध गुडी को शेड्यूल H1 अधीन को अणा जायछि देश में कफ सिरप और टॉनिक को निशा भाव में व्यवहार बढ़ुछि युवपीढ़ी यह मारात्मक निशा जाल में फसी निज जीवन नष्ट करुछंती पूर्व शेड्यूल के अधीन मिलुथिबा समस्त स्पेशल रिहाती उपरे मध्य सरकार बातिल करिछंती शेड्यूल H1 रे कोन अछि नीत बटिका शक्तिशाली पेन किलर निशा पई व्यवहार करा जाउथिबा द्रव्य नुआ नियम अनुसार एणिकी कफ सिरप बोतल उपरे स्वतंत्र सतर्कतामूलक वार्निंग लेबल लगाइबा बाध्यतामूलक हेबो कंपनी उत्पादन हेबाठारु आरंभ करी खुचरा दुकानी पाखरे बिक्री हेबा पर्यंत संपूर्ण सप्लाई चेन उपरे तीक्ष्ण नजर रखिबे सरकार एही नियम ड्राफ्ट अक्टोबर 2025 रे सामना को आसिथिला 6 मास परे अर्थात आगामी जनवरी 2027 सारा देश रे नियम कड़ाकड़ी भाव में लागू हेबो ब्यूरो रिपोर्ट आर्गस।